क्या हुआ बच्चों, तुम क्यों रो रहा है? मेरी गाड़ी टूट गया। तुम्हारा सारा गाड़ी टूट गया? किधर? इधर। अरे देखो बच्चों, इसका तो सारा गाड़ी टूट गया। कौन कौन गाड़ी था तुम्हारा? पहले टैक्सी। टैक्सी भी टूट गया? जेसीबी। जेसीबी भी? गन। गन भी टूट गया? ट्रेनों का चक्का टूट गया है ना? अरे चलो बच्चों देखो, तुमको और क्या चाहिए? नया नया खिलौने चाहिए? अरे तुम दुकान जाएगा? किधर रहा दुकान? तो उधर। चलो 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 दिखते हैं किधर दुकान है। इधर। ये रहा दुकान। आ गया दुकान में? अरे दुकान वाले भैया को हाय बोलो, तो जो मोबाइल ले रहे हैं दुकान वाले। अरे चलो चलो देखो बच्चों, यहाँ पे देखो कितना सारा गाड़ी खिलौना लेकर के बैठे हैं दुकान वाला है ना। कितने का खिलौना दिए? 500। 500 का? अरे यहाँ पे तो बहुत महंगा खिलौना है, तुम लेगा? अरे चलो चलो देखो तुमको कौन कौन खिलौना पसंद है। स्प्रिंग गाड़ी? अरे वाह, तुमको स्प्रिंग गाड़ी लेगा? अरे चलो चलो फिर तुम यहाँ पे रख दो स्प्रिंग गाड़ी। चलो और क्या लेगा? ये 4 व्हीलर। कितना का 4 व्हीलर है? 200। 200 का? अरे देखो बच्चों, 200 का है, लेगा? अरे चलो चलो रखो रखो रखो। चलो और तुमको कौन गाड़ी पसंद है, जल्दी जल्दी बताओ। जेसीबी। कौन सा जेसीबी? छोटा जेसीबी। छोटा वाला जेसीबी? और ये छोटा वाला जेसीबी कितने के दिए? 5 रुपये। 5 रुपया में? और ये देखो बच्चों, ये दुकान वाले तो 5 रुपए में जेसीबी बेच रहे हैं ना। तुमको चाहिए? चलो लो फिर जेसीबी। अरे चलो चलो रखो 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 रखो। अरे वाह, अरे चलो तुमको और क्या चाहिए? वो बुलेट साइकिल? अरे दुकान वाले बुलेट साइकिल कितने के दिए? बुलेट साइकिल 10 रुपया। 10 रुपया का? अरे लो लो बेटा, लो जल्दी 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 लियो, जल्दी जल्दी लो, 10 रुपया का है, रखो। अरे अब तुम तो नहीं रोएगा ना? अब तो तुम्हारे पास बहुत सारा खिलौना होने वाला है। चलो चलो और क्या लेगा? और चाहिए बड़ा जेसीबी। बड़ा वाला जेसीबी? दुकान वाले बड़ा वाला जेसीबी कितना का है? कितना का है बड़ा वाला जेसीबी? 5 रुपया। 5 रुपया का? अरे लो लो लो, 5 रुपया का जेसीबी ले लो। चलो रखो रखो फिर जेसीबी रखो। अरे वाह, चलो चलो और क्या लेगा? डम्पर। डम्पर? छोटा सा। ये छोटा वाला? अरे दुकान वाले छोटा वाला डम्पर कितने के दिए? 5 रुपये। 5 रुपया? अरे लो लो लो, जल्दी जल्दी लो, जल्दी जल्दी लो। थोड़ा पार्ट जोड़े दो। इसका पार्ट टूट गया है? अरे चलो जोड़ लो जोड़ लो। जुट गया? चलो रखो फिर यहाँ पे। और क्या लेगा? और ये बड़ा डम्पर। ये बड़ा वाला डम्पर? ये कितना का है? ये बड़ा वाला डम्पर कितना का है? 20 रुपया। 20 रुपया का? अरे चलो तुम लेगा? अरे जल्दी जल्दी लो, तुम तो बहुत कुछ आ रहे हो, नजर है ना तुमको, जितना सारा खिलौना जो मिल रहा है, मजा आ रहा है ना? अरे वाह, चलो चलो और क्या लेगा? और ट्रेन? किधर है? इधर पीछे। जीप के पीछे छुपा हुआ ट्रेन है? अरे ट्रेन कितने के दिए? 10 रुपया। 10 रुपया का? अरे लो जल्दी लो, जल्दी लो, जल्दी लो, ट्रेन जल्दी लो। अरे रखो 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 रखो। देखो बच्चों, इसके पास तो बहुत सारा खिलौना हो गया, तुम्हारे पास है ना? और क्या लेगा तुम? दूधू को ये गाड़ी लेगा? अरे सुपर गाड़ी और घास काटने वाला गाड़ी? अरे कितना का दिए गाड़ी, घास काटने वाला सुपर गाड़ी? 100 रुपया। 100 रुपया? अरे चलो बच्चों लो लो लो, जल्दी जल्दी लो, 100 रुपया हम दिए। अरे अरे जल्दी लो जल्दी लो। अरे देखो बच्चों, तुमको तो बहुत मजा आ रहा है ना? और क्या लेगा? ट्रैक्टर लेगा? ये मनीषा ट्रैक्टर? अरे कितना का दिए मनीषा ट्रैक्टर? 100। 100 का? तुम लेगा? अरे चलो लो लो लो, जल्दी जल्दी लो, तुम्हारे पास तो बहुत सारा। अरे तुम्हारा ट्रैक्टर का डल्ला में क्या जा रहा है? बॉल। बॉल है? अरे चलो रखो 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 रखो, उसी में रखो।
और ये ट्रैक्टर लेके क्या करेगा तुम? मिट्टी ढोबो। मिट्टी ढोएगा? अरे वाह, चलो चलो चलो, और क्या लेगा तुम? ये वो क्या लेगा जल्दी बताओ। हम बताए डंपर। डंपर? ये रहा ये वाला डंपर? ये तो बहुत बड़ा, तुम नहीं लो डंपर। अरे अरे चुप रहो चुप रहो चुप रहो, तुमको हम दिला देते हैं डंपर। ये वाला दुकान वाले डंपर कितना का है? 20 रुपये। 20 रुपये का? अरे चलो लो लो लो, जल्दी जल्दी लो, जल्दी लो, 20 रुपये का डंपर, जल्दी लो। अरे वाह, देखो बच्चों, इसके पास तो कितना सारा गाड़ी तुम्हारे पास हो गया है ना। अरे चलो, और क्या लेगा? आपका ये पुलिस कार। पुलिस कार? अरे वाह, ये तो बहुत मस्त पुलिस कार है ना। चलो चलो, तुमको पुलिस कार चलाने आता है? तुम पुलिस बनेगा? अरे वाह, चलो, पुलिस कार कितने के दिए? 100 रुपया। 100 रुपया का? अरे चलो चलो, उठाओ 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 जल्दी। अरे देखो बच्चों, कितना स्पीड भाग रहा है। पुलिस कार देखो। नो, क्या क्या चाहिए? गन? अरे लो लो लो, ये गन कितना का है? 50 रुपया। 50 रुपया का? अरे लो लो, जल्दी ले लो। किधर गया तुम? जल्दी लो गन। इधर आ गया? अरे चलो लो लो, रखो रखो, गन को भी रखो। चलो, और क्या लेगा तुम? और चाहिए ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर, बड़ा वाला ट्रैक्टर? अरे वाह, दुकान वाले ट्रैक्टर कितना के दिए? 100 रुपया। 100 रुपया का? अरे चलो लो लो, किधर गया तुम? किधर गया बच्चा? अरे चलो लो लो, 100 रुपया में ट्रैक्टर मिल रहा है, जल्दी जल्दी लो। अरे चलो लेको चलो। अरे वाह, अरे चलो, और क्या लेगा? मनिस्टर गाड़ी? ये स्प्रिंग वाला? अरे लो लो लो, जल्दी। ये कितना का है? 5 रुपया। 5 रुपया का? अरे चलो, रखो रखो रखो, जल्दी जल्दी रखो। और तुम लेगा? अरे बाप रे, इतना सारा गाड़ी लिया है, फिर भी तो ये बोल रहा हम और लेंगे गाड़ी। अरे जल्दी जल्दी लो, दुकान वालों को पूरा ले लगा तुम। रेसिंग का जीप। 200, एक रेसिंग कार, एक जीप भी? अरे रेसिंग कार और जीप कितने के दिए रेसिंग कार और जीप? 500। 500 का? अरे देखो बच्चों, ये 500 का है, लेगा? अरे वाह, तुमको चेहरा पे तो बहुत ही स्माइल आ गया है ना। चलो चलो लो, जल्दी जल्दी लो। अरे हाँ, लगा दो वहाँ पे। जीप को भी लगा दिया? अरे वाह, और लेगा तुम? नहीं। अब नहीं लेगा? नहीं, दुकान पूरा खाली हो गया। दुकान पूरा खाली हो गया? अरे वाह, दुकान वाले तो आपका पूरा बिक गया है ना। और है तुम्हारे पास? और गाड़ी लेगा? नहीं। अरे वाह, क्यों? गाड़ी होता, 3 गाड़ी। तुम्हारे पास बहुत गाड़ी हो गया? चलो दिखाओ कितना गाड़ी हुआ। अरे वाह, ट्रैक्टर, ट्रक, डंपर। अरे वाह, अरे वाह, गाड़ी हो रहा। अरे अरे क्या हुआ? गाड़ी हो। तुम्हारा पास ढेर सारा गाड़ी हो गया? दुकान वाला का तो पूरा दुकान खाली हो गया है ना। चलो चलो, दुकान वालों को बाय बाय बोलो। बाय बाय बोलो। बाय बाय। और दोस्तों लोग से बोलो कि मेरा वीडियो का अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। लाइक सब्सक्राइब दोनों कर। हाँ, लाइक सब्सक्राइब दोनों कर देना। बाय बाय, बाय बाय बोलो। बाय बाय।